കേന്ദ്ര പെട്രോളിയം മന്ത്രാലയത്തിന്റെ വാർത്താ സമ്മേളനം നടക്കുന്നുണ്ട് എന്നാണ് ഞാൻ മനസ്സിലാക്കുന്നത്. അതിലേക്ക് തത്സമയം. तदनुसार पर्शियन गल्फ में अब 22 इंडियन फ्लैग वेसल हैं, जिसपे 611 सी फेयरर्स हैं, और हम और डीजी शिपिंग मंत्रालय भी और डीजी शिपिंग भी इन सभी इंडियन फ्लैग वेसल्स की और उन फ्लैग वेसल्स पे जो भारतीय नाविक हैं उनकी क्लोजली हम सिचुएशन को मॉनिटर कर रहे हैं, शिप ओनर्स के साथ, आरपीएसएन एजेंसीज के साथ और इंडियन मिशंस के साथ. कंट्रोल रूम का रिस्पांस मैं बताना चाहूँगा. पिछले 24 घंटों में जो डीजी कॉम है, डीजी शिपिंग का जो कम्युनिकेशन सेंटर है 24/7 ऑपरेट करता है, वो नॉर्मल टाइम से भी करता है, नॉट ओनली इन दिस. उसमें पिछले 24 घंटों में 312 कॉल और 460 ईमेल प्राप्त हुई हैं, जो कि नाविकों के द्वारा, नाविक की फैमिली मेंबर्स के द्वारा या मैरीटाइम सेक्टर के जो और स्टेक होल्डर्स हैं उनके द्वारा प्राप्त हुए और उनके रिस्पांस भेजे गए. इस प्रकार पिछले 15 दिनों में यदि देखें तो करीब 2500 से ज़्यादा फ़ोन कॉल्स और करीब 5000 ईमेल प्राप्त हुए जिनका रिस्पांस भेजा गया. जैसा मैंने पहले ही बताया था, डीजी कॉम 24/7 ऑपरेट करता है. ये कंपनीज़ को, एम्बेसीज़ को, जो हमारी पीएनआई क्लब के इंश्योरर्स हैं उनको, सीफेयर की जो भी वेलफेयर मेजर्स हैं उनको मॉनिटर करती है. रिपैट्रिएशन, जो कल भी मैंने इसका कुछ विवरण दिया था, पिछले 24 घंटों में 30 नाविक, भारतीय नाविक को सक्सेसफुली वापस भारतवर्ष में अपने जिस जिस जगह पे जाना है वहाँ तक लाया गया. एयरपोर्ट से, विभिन्न एयरपोर्टों से, गल्फ रीजन के जो विभिन्न स्थानों से, एयरपोर्ट से सफलतापूर्वक भारत वापस लाया गया. इस प्रकार कुल रिपैट्रिएशन की संख्या 253 हो गई है. नाविकों की रिपैट्रिएशन की संख्या 253 हो गई है. एंड टू मिनिमाइज द ऑपरेशनल इम्पैक्ट ऑन मैरीटाइम ट्रेड, गवर्नमेंट कंटिन्यूज टू वर्क क्लोजली विद पोर्ट्स, shipping lines and logistics stakeholders. पोर्ट्स को ये निर्देश दिया गया है कि शिपिंग लाइंस और कार्गो ओनर्स को राहत दी जाए. इसके विषय में मैंने कल डिटेल में भी बताया था, जिसमें एंकरेज, बर्थ हायर, एंकरेज चार्जेस होते हैं, एंकरेज चार्जेस, बर्थ हायर चार्जेस, स्टोरेज चार्जेस में रियायत भी शामिल हैं. कुछ मामलों में लीज की एक्सटेंशन भी दी गई है, ताकि यदि कोई एक्सपोर्ट कार्गो कैंसिल होता है या रिटर्न होता है तो उनको भी समायोजित किया जा सके. जैसे कि कामराजार पोर्ट लिमिटेड जो एन्नोर में है, वहाँ पे 25,000 मीट्रिक टन का बेराइट कार्गो के लिए ये व्यवस्था भी अभी इस्तेमाल हुई, और भी पोर्ट पे ऐसा चल रहा है. ये सिर्फ एक एग्जाम्पल मैंने साइट किया. जैसा मैंने कल भी बताया था, एलपीजी कैरियर्स को प्रायोरिटी बर्थिंग का इंस्ट्रक्शन है. Our major ports are providing priority berthing to LPG vessels so that they continue the energy supply. और पिछले 3 दिनों में, करीब 3 दिनों में 6 वेसल जो कि LPG कैरियर थे, वो दुनिया के डिफरेंट कॉर्नर से आए थे, नॉट फ्रॉम द गल्फ एरिया, उनको मेजर पोर्ट्स ने प्रायोरिटी बर्थिंग दी. Ports are also providing safe anchorage area for loaded vessels bound for Gulf that are currently unable to transit. And Ministry continues to closely monitor the evolving situation in coordination with the Ministry of External Affairs, Indian missions, shipping companies, and other maritime stakeholders to ensure safety, welfare, and timely assistance to Indian seafarers. Thank you. Thank you, sir. अब मैं मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के एडिशनल सेक्रेटरी श्री रणधीर जायसवाल जी से अनुरोध करूंगी कि वे डिप्लोमेटिक और एक्सटर्नल अफेयर्स के पर्सपेक्टिव के बारे में जानकारी दें. ओवर टू यू, सर. Thank you, ma'am. Ladies and gentlemen, I would like to brief you on some of the developments that have happened since we met last here yesterday. Since the outbreak of this conflict, besides calling for de-escalation and addressing all issues through dialogue, India has also continuously emphasized that one of its priorities has been the need to ensure unimpeded transit of goods and energy.
We have also called for avoidance of targeting civilian infrastructure, including energy infrastructure across the region. We believe that these are the priorities of a large part of the global community, since the impact of the conflict is being felt globally. As you would be aware, we are dealing with a very complex situation concerning an active conflict zone. Nevertheless, we have remained in touch with all important interlocutors, including all the Gulf Cooperation Council members, Iran, the US, and Israel, at various political and diplomatic levels, in an effort to take up with them and underline our priorities, especially concerning our energy security. Prime Minister has spoken to his counterparts in the region. In the last few days, External Affairs Minister and our embassies have also been in close touch with their നിലവിൽ രാജ്യത്തെ പെട്രോളിയം പ്രത്യേകിച്ചും LPG പ്രതിസന്ധിയുമായി ബന്ധപ്പെട്ടാണ് ഇപ്പോൾ കേന്ദ്ര ഷിപ്പിംഗ് മന്ത്രാലയവും പെട്രോൾ മന്ത്രാലയവും ചേർന്ന് അതോടൊപ്പം തന്നെ വിദേശകാര്യ മന്ത്രാലയവും ഉണ്ട് ഇവരുടെയൊക്കെ സംയുക്ത വാർത്താ സമ്മേളനം ഇവിടെ നടക്കുന്നതുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് ചില കണക്കുകൾ സൂചിപ്പിക്കുകയായിരുന്നു അല്പസമയം മുൻപ് പെട്രോളിയം മന്ത്രാലയത്തിന്റെ വക്താവ്. കൃത്യമായ ചില കാര്യങ്ങൾ പറയുന്നു. അനാവശ്യമായ ഒരു പരിഭ്രാന്തിയാണ് ഇപ്പോൾ കാണാൻ കഴിയുന്നത്. അതുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് ഒരുപാട് ബുക്കിംഗുകൾ ഉണ്ടാവുന്നു. ഏതാണ്ട് 80 ലക്ഷത്തിന് മുകളിൽ ഈ ബുക്കിംഗ് വന്നിട്ടുണ്ട് എന്നുകൂടി പറയുന്നു. 89 ലക്ഷമായി ഈ ബുക്കിംഗ് ഇതിനോടകം വന്നിട്ടുണ്ട്. അതോടൊപ്പം തന്നെ അത്തരം പരിഭ്രാന്തികൾ വേണ്ട, ആവശ്യത്തിനുള്ള LPG രാജ്യത്തുണ്ട് എന്നൊരു വിശദീകരണമാണ് ഇപ്പോൾ കേന്ദ്രത്തിന്റെ ഭാഗത്തും ഉണ്ടായിരിക്കുന്നത്. ലോകത്തെവിടെയായാലും ഏത് സമയത്തും 24 വാർത്തകളും ഓഗ്മെന്റഡ് റിയാലിറ്റി പാക്കേജുകളും എക്സ്പ്ലെയിനറുകളും വിശദമായി കാണാൻ ഞങ്ങളുടെ യൂട്യൂബ് ചാനൽ നിങ്ങൾക്ക് സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യാം.